हमारे प्रभाग क्रमांक 17 जिसमें हम लोग 9 एकड़ चंद्रमणि नगर यहाँ खड़े हैं। इसको जो लगा हुआ परिसर है बाबुरखेड़ा, जोशीवाड़ी, विश्वकर्मा नगर, बंजारी नगर और अजनी पुलिस रेलवे क्वार्टर, ये पूरा सीवर लाइन का, और कैलाश नगर, ये सब सीवर लाइन का पानी इस जगह जहाँ खड़े हैं यहाँ से जाता है। सामने वाले जगहों से जो पाइपलाइन गई है, यहाँ डबल लाइन आने के बाद वहाँ जो सिंगल लाइन गई है, वहाँ पे घर के साइड में जो चेम्बर है वो कम से कम 17-18 फीट है और वो अंदर के अंदर कोलैप्स हुआ है। जनता के लिए हम लोग कर रहे हैं, आज 1-1.5 महीने से उनको भी समस्या है, जनता का भी हमको हेल्प है, जनता भी हमारे साथ में खड़ी है। ऐसा नहीं है, पर जैसा है कि उनको भी घर में लेडीज लोग बोलती होंगी क्या चल रहा है क्या नहीं, तो वो भी परेशान है, वो हमको परेशान नहीं करते। पर हमारे यहाँ के हमारा जो प्रशासक है, वैसे हम लोग प्रतिनिधि है, हमने लोगों के इधर से बोलना चाहिए, पर हम लोगों को समझा रहे हैं। और हमारे जो प्रशासक है, प्रशासक भी हमारे को पूरी हेल्प कर रहा है। अभी तक हमने ये जो RL पंप आपने देखा है, ये कम से कम 6 बार लगा है, पर अभी प्रशासक की क्या बोलते हैं उसको, किस्मत ख़राब है कि मेरी किस्मत ख़राब है, क्योंकि मेरी मिसेस यहाँ की नगर सेविका है और मैं काम तो कर रहा हूँ, पर ऊपर वाले ने साथ नहीं दिया। जब जब हमने यहाँ RM पंप लगाया, ऊपर वाला इतना बरसा कि हमारा वो सामने वाला टाका खाली होते आता था और फिर ऊपर वाले से भर जाता था। आज भगवान ने ऊपर वाले को मेहरबान किया है, आज खुला है। अभी 2 ट्रैक्टर लगे हुए हैं, बस अभी 3 रिंग खाली हो गए, एक चौथी रिंग खाली हो जाएगी तो आदमी इनको नीचे उतार के जो भी ईटा, जो चेम्बर कोलैप्स हुआ है, जो उसके अंदर में जो ईटा गिरी हुई है वो ईटें निकल जाएंगी, तो ये जो परिसर का जो प्रॉब्लम है वो आज निकल जाएगा। उसके बाद में बरसात जाने के तो चेम्बर को हम बनाएंगे। और मेरी आवाज़ की दुनिया की ओर से मेरी यहाँ के लोगों को विनंती है कि हम लोग आपके साथ में है, प्रशासन भी आपके साथ में है, और प्रशासन के जो भी हमारे एग्जीक्यूटिव है, इंजीनियर है, उस दिन 1-1.5 घंटा पानी के अंदर भी हमारी जो सहायक आयुक्त तो बड़के मैडम थी, और हमारे जो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर है सिंगन जोड़े साहब, वो तो कंटिन्यू, मैंने मेरे 4 रिज्यूम हुई है, मेरी 10 साल हुई, मेरी मिसेस की 10 साल हो गई, तो मैंने ऐसा अधिकारी नहीं दिया। यानी मैं आज उनके पीछे बोल रहा हूँ कि उनको बोलो खुद आके खड़े रहते और खुद उसका क्या बोलते हैं, ये अंडर ऑब्जर्वेशन काम करवा लेते करते हैं। अभी मीटिंग आने की वजह से वो सिविल में गए, नहीं तो वो खुद खड़े रहते, पूरी रिस्क अपने ऊपर लेके वो काम यहाँ कराते हैं। नहीं, लेकिन यहाँ पर समस्या तकरीबन पिछले 5-6 महीने से चल रही है और कई लोगों ने इस बारे में शिकायत भी की थी कि सीवरेज लाइन जो है वो काफ़ी पुरानी हो गई है, उसको बदलना चाहिए। उसका भी काम जिस तरीके से होना चाहिए था उस तरीके से नहीं हो पाया, काम ही नहीं हुआ उसका। बारिश अभी शुरू हुई है और तकलीफ अभी शुरू हुई है। आपको बताओ क्या, सच्चाई ये कड़वी होती है। मैं 5 साल नगर सेवक रहा, अब मुझे मालूम था और आपको भी, सबको, जनता को भी मालूम है कि इलेक्शन आ रहा है। मेरा इस प्रभाग से, मेडिकल से मेरा प्रभाग कट गया। मैं वहाँ से अकेला आदमी, यहाँ जनता को पूछो, मैं मेरे खुद की तारीफ नहीं करता, मैं वहाँ से यहाँ 7 दिनों में से हफ्ते के 5 दिन यहाँ आता था। बीच में मैंने 5 दिन बंद कर दिया, 2 दिन आना चालू किया। उसमें एक दिन संडे था, मैं सिर्फ लोगों को मिलने आता था संडे के दिन, और बाकी एक हफ्ते में का कोई भी दिन जो भी समस्या रहती थी, ज़्यादा क्रिटिकल रही तो मैं आ जाता था। अब मैं दूसरों को दोष नहीं देता, मैं दोषी मैं हूँ, यानी इतना बोल सकता हूँ कि मैंने थोड़ा सा, अभी मुझे थोड़ी मालूम था कि इलेक्शन सामने जा रहा है, इतना स्पष्ट कोई बोलता नहीं, पर मैं इसको एक्सेप्ट करूँगा कि मेरे से मैं आया रहता तो मेरे जमादार ने या उसके आदमियों ने काम किए रहते। थोड़ा सा कैसा है कि प्रशासन में हमारा थोड़े जमादार भी है, कुछ लोग यहाँ के, जैसे हम लोगों ने यहाँ के लोगों से बातचीत की, यहाँ के लोगों का कहना ये है कि सफाई कर्मचारी को लेकर भी बहुत नाराजी चल रही है। सफाई कर्मचारी की कमी है, तो वो चीज भी इम्प्रूव होनी चाहिए। चलिए, आज कल हम लोगों ने इस परिसर का शूट किया, बहुत अच्छी बात है कि आज उस इम्पैक्ट में यहाँ पर काम शुरू हो गया, सफाई हो रही है, ये अच्छी बात है, लेकिन लोगों को तकलीफ ना जाए इसलिए जनप्रतिनिधि चुना जाता है और लोग भी वही करते हैं। सफाई के बारे में जो यहाँ के हेल्थ ऑफिसर है या सैनिटरी इंस्पेक्टर है वो बता सकते हैं कि कितने आदमी है क्या है, क्योंकि हमको तो उतना अधिकार नहीं है। नहीं तो उनको मालूम है, एक नगर सेवक ने रजिस्टर देखने गया था तो बोला था कि ये इसलिए कैसा है कि मैं तो बोलता हूँ कि मैं मोहल्ले साहब को भी शुक्रिया अदा करूँगा कि जो बीच में उन्होंने 15-20 दिन पहले ऐसे दोनों में जाके रेट मारे, है ना, हजरी रजिस्टर, वो अधिकार उनको है, वो अधिकारी हमको नहीं है ना। अधिकारी कुछ रहने वाला, ये काम तो मैं नहीं कर सकता, मैं करने जाऊँगा
तो ये तो बदनामी के लक्षण रहेंगे, ना लेना ना देना। क्या आज 20 साल के अंदर में अपन ने किसी की खाए नहीं पिए नहीं करके आज अपने इज्जत अधिकारी भी करते हैं। इसलिए ये चीजें आपको यहाँ पे कितने लोग हैं कितने नहीं नहीं, है। ये बात बहुत अच्छी है कि आपकी तबीयत स्वास्थ्य ठीक ना होने के बाद भी आप इन लोगों के लिए आ रहे हैं आगे, ये बहुत अच्छी बात है। आता जे मोठ्या प्रमाणात जे पाण्याचं जे प्रमाण वाढलेलं आहे, ॲक्च्युली प्रभागामध्ये कसं आहे, ड्रेनेज सिस्टीम व्यवस्थित नाही आपल्या आहे परिसरातली मॅक्झिमम ड्रेनेज सिस्टम पूर्ण जुनी झालेली आहे. आणि त्याच्यामुळं कसं आहे की जे नवीन रोडही झाले सिमेंट रोड, मी त्या कॉन्ट्रॅक्टरना दोष देईल की तुम्ही शताब्दी चौकापासनं आपल्या अजनी पोलीस स्टेशनपर्यंत जो सिमेंट रोड झाला, त्या सिमेंट रोडची जे स्ट्रॉंग ड्रेन आहे हे व्यवस्थित त्या कॉन्ट्रॅक्टरनी केलेले नाही आहे. म्हणजे तुम्ही प्रत्येक ठिकाणी रामेश्वरी चौकातच जर जाऊन विचारलं तर तुम्हाला बाजूचे हॉटेलवाले आणि दुकानवाले सांगतील की त्यांनी नुसतं काहीतरी एक लिपापोतीचं काम केलंय. लिपापोतीचं ॲक्च्युली जे खालचं जे त्यांनी म्हणजे नवीन वर्क करायला पाहिजे होतं स्ट्रॉंग ड्रेनचं, ते केलेलं नाही. आणि त्याच्यामुळं कसं होतं की जे पाणी जे रोडवरनं वाहते त्याच्यामुळं म्हणजे पाण्याला जिथे जागा मिळते तिथे ते जाते, ते स्ट्रॉंग ड्रेन लवकर फुल होऊन ते पाणी रोडवर येतं. आणि माझ्या हिशोबाने तरी प्रशासकांनी म्हणण्यापेक्षा आता जे राज्यकर्ते राहतील यांनी जे नाल्याची खोली आहे हे वाढवायला पाहिजे, कारण त्याच्याशिवाय पर्याय नाही. कारण शहरामध्ये पाणी जायसाठी एकच सोर्स आहे, तो आहे नाला. अगदी बरोबर. जेव्हा नाल्याची पातळी वाढली तर ते पाणी वस्तीमध्ये जातं. बरोबर. त्याच्यामुळं जेव्हापर्यंत हे नाल्याची खोली होणार नाही तेव्हापर्यंत हा प्रॉब्लेम लवकर म्हणजे त्याचं पूर्णपणे समाधान निघणार नाही असं मला वाटतं. अगदी बरोबर. आणि कसं झालं आहे, ज्या गडर लाईन्स आहे या पूर्णपणे कोलॅप्स झालेल्या अगदी आहेत बरोबर. आणि त्याच्यावर अतिक्रमण पण आहे. म्हणजे आपण फक्त एकच बाजू नाही म्हणू शकत, ही पण तेवढी सत्य आहे. लोकांची थोडीशी जबाबदारी आहे की जे लाईनवर जे अतिक्रमण केलेलं आहे स्लम एरियामध्ये ते इतकं भयंकर आहे की लोकांच्या किचन मधूनही गडर लाईन गेलेले आहे. आमच्या काही काही भागात बरोबर. जसं आंबेडकर नगरलाच तुम्ही जाल तर तिथे तर त्याच्यामुळं कसं आहे की त्यांना काम करण्यातही त्रास होते, कर्मचाऱ्यांनाही जाऊ देत नाही लोक. अगदी म्हणजे बाजू दोन्हीकडनं आहे. आता जे सिमेंट रोड बनलेत त्या सिमेंट रोडनी एक मोठं नुकसान हे व्हायला लागलं की लोकांच्या घराच्या उंचीपेक्षा सिमेंट रोडची उंची जास्त झाली. जास्त आहे. म्हणजे घरातलं पाणी बाहेर येण्याऐवजी बाहेरचं पाणी आता घरात शिरायला लागलं. ही देखील एक महानगरपालिकेने केलेली त्रुटीच म्हणावी. ते त्रुटी तर आहे. आता याच्यासाठी कसं आहे, तिथले जे टेक्निकल इंजिनियर होते त्यांनी ते लक्ष द्यायला पाहिजे होतं. प्रॉपर ज्यांच्या घरासमोर रोड बनत होता त्यांचंही काम होतं की प्रशासनासोबत डिस्कस करून तिथला तो झालेला आहे ना. आमच्या इथं बँक कॉलनीमध्ये एक हुमने म्हणून गृहस्थ आहे, ते कमिशनर सोबत बोलून त्यांनी जे वरची हाईट होती ती खाली घ्यायला लावली प्रशासनाला. ते मान्य करून आज त्यांची समस्या नाही आहे. तर कुठेतरी करून कसं आहे की जे टेक्निकल एक्सपर्ट आहे यांचा तिथे मदत घ्यायला पाहिजे, पण आता ती वेळ राहिली नाही आहे. आता कसं आहे, रोड बनून गेलेले आहेत आणि त्याच्यात आता फक्त हे आहे की त्याच्यात नवीन डेव्हलपमेंट करून स्ट्रॉंग ड्रेन तुम्हाला कशा प्रकारे करता येईल आणि त्या पाण्याला कसं डायव्हर्ट करता येईल एवढंच करता येईल असं मला वाटतं. बरोबर. धन्यवाद. देखिए, अभी थोड़ी देर पहले आपको यहाँ के जो माजी नगर सेवक थे मनोज जी साबड़े, अभी उनकी मिसेस इसके पहले प्रभाग 17 में नगर सेविका थी. कैसा है, जहाँ अपन खड़े हैं वो प्रभाग 17 का एरिया है. आपने कल ये प्रभाग 17 का एरिया आपने पूरा देखा कि कितनी गंदगी है, गटर लाइन की कितनी समस्या है. खुद पब्लिक बोली यहाँ पे. आप प्रशासन को पूरा जिम्मेदार नहीं बोल सकते, लेकिन प्रशासन उसमें भी जिम्मेदार है क्योंकि उसके ऊपर कोई नगर सेवक का फिलहाल वचक नहीं है. जो बोलते अपन उनके ऊपर देखरेख करना चाहिए ऐसा कोई नहीं है, क्योंकि जब तक नगर सेवक थे तभी तक काम हुआ. इसके पहले ये प्रभाग 17 में 4 नगर सेवक है, 3 बीजेपी के नगर सेवक है, 1 कांग्रेस का नगर सेवक है. ठीक है, मुझे तो 3 बीजेपी के नगर सेवक आप पूरे एरिया में पूछ सकते हैं. अगर यहाँ पे बीजेपी का तीनों नगर सेवक में से एक ने भी काम किया होगा तो मैं बोल दूंगा. एक वो मनोज साबड़े जी की मिसेस है हर्षला ताई साबड़े, उनके माध्यम से चंद्रमणि नगर, विश्वकर्मा नगर, एम्प्रेस मिल कॉलोनी, जोशीवाड़ी, इवन विश्वकर्मा नगर का जो एरिया आता है, ये जितना भी जो डेवलप हुआ वो इनके माध्यम से हुआ. अब रहते वो कहाँ पे, गणेशपेट अपना शनिवारी गुजरवाड़ी साइड में रहते हैं. अब ये बताने की बात ये है कि ये जो काम आप जो देखे ये गटर लाइन का, ये विश्वकर्मा नगर पे हमारे तरफ भी कुछ दिन पहले प्रॉब्लम था, अभी भी है. जब तक ये लाइन क्लियर नहीं होगी तब तक ये कुछ व्यवस्था नहीं हो सकती.
दूसरी बात ऐसा है कि यहाँ झाड़ू लगाने वाले इनके पास मुझे लगता है 8 से 10 लोग हो गए, क्योंकि मेरे माहिती के अनुसार मैंने देखा है इनके इधर 27-28 लोग ये साइड में रहना चाहिए, लेकिन झाड़ू वाले इनके पास मुझे लगता है 8 से 10 लोग हैं, 2 लोग चौकीज वाले, 12 लोगों में इतना बड़ा प्रभाग मेंटेन नहीं कर सकते। प्रशासन को मेरा यही कहना है कि यहाँ के जो कर्मचारी वो बढ़ाना चाहिए, क्योंकि एरिया बड़ा है तभी ये काम होगा, नहीं तो आज लोगों के घर तक पानी गया। आपने कल खुद देखा, आपको दिखाया हमने, जो एरिया में जिनके घर पे पानी गया 2-2 महीने से ये लोग परेशान है। किसी के बेडरूम तक पानी गया, किसी ने तो अपना घर छोड़ के दूसरे के जगह पे किराए पे रहने के लिए चले गए। लेकिन ये 4 में से 3 नगर सेवक तो मुझे आज तक नहीं दिखे। एक ही नगर सेवक है जिनके माध्यम से ये जितनी आप ये एनएमसी की ये एक ट्रैक्टर है, दूसरा वो आर्यन पंप है, ये डेली यहाँ पे 2 दिन बाद 4 दिन बाद आ रहे, लेकिन कंटिन्यू बारिश थी इस वजह से काम हुआ नहीं। आज इनके माध्यम से एनएमसी के कुछ यहाँ पे अधिकारी है, जैसे अभी थोड़ी देर पहले मनोज भाऊ ने जो बोला था शिंगनधुड़े साहब, वो अधिकारी सच में बहुत अच्छा है। वो अधिकारी ने इतना सपोर्ट किया यहाँ पे कि वो सपोर्ट करने के बाद यहाँ के जो सीनियर है फरकासे साहब है, दूसरे हमारे ये तुर्केल साहब है, इन्होंने मैन पावर अरेंज करके दिया आज के डेट में। अगर मैन पावर अरेंज नहीं किया रहता तो ये सब सिचुएशन नहीं हुई रहती। और मैं आपको इसके पहले भी बताया कि ये तीनों नगर सेवक ने इसके पहले के जो बीजेपी के, उन्होंने अगर ये किया रहता तो यहाँ ये तकलीफ नहीं रहती। वो अकेला आदमी शनिवारी गुजरवाड़ी से आता है, यहाँ आके काम करता है, अधिकारी को बोलता है कि भैया मेरा प्रभाग है। आज उनका प्रभाग यहाँ से चलो ठीक है, अभी नेक्स्ट जो प्रभाग है वो कट गया, लेकिन फिर भी आज मेरा प्रभाग मेरी जिम्मेदारी समझ के वो यहाँ पे काम कर रहा है। आज उनकी तबीयत खराब है, तबीयत खराब रहने के बाद 4 दिन घर पे सोए। आज सुबह मुझे 6 बजे फ़ोन किया कि सुहास मैं वो गाड़ी अधिकारी जो है इधर के तुर्केल साहब है, फरकासे साहब है, शिंगनधुड़े, इन्होंने वहाँ गाड़ी अरेंज किया, तेरे को वहाँ खड़े रहना है, मैं सुबह आ रहा हूँ। मैंने बोला भैया मत आइए, आप घर पे रुकिए। लेकिन वो आदमी नहीं सुनता है। काम करने के लिए अगर कोई नगर सेवक चाहिए तो मनोज साबड़े जैसी आदमी चाहिए कि सुबह 6 बजे फ़ोन करके बोलता है मैं गाड़ी लगाया, वहाँ जाके खड़े रहो। लेकिन पब्लिक का भी सपोर्ट है। कल आप देखा जोशीवाड़ी में भी हमारे जितने लोग हैं ये सब लोगों ने अच्छा सपोर्ट किया, काफी अच्छा सपोर्ट। पब्लिक सपोर्ट करने लगी। पब्लिक को एक ही तकलीफ थी भैया कि जो लोगों के घर पे पानी गया था, और ये अधिकारी ने जो इसके पहले जो यहाँ मैन पावर की जो कमी थी, ये मैन पावर अगर पहले से रहता तो आज ये तकलीफ नहीं रहती। आज जो इन्होंने मैन पावर दिया इस वजह से ये काम फास्ट हो रहा। मैं प्रशासन को यही कहना चाहता हूँ, आपके माध्यम से, आवाज़ इंडिया के माध्यम से यही कहना चाहता हूँ कि आगे प्रशासन ने अपने जितने भी लोग यहाँ काम करते हैं, ये लोग यहाँ अगर लगाए तो साफ सफाई बराबर हो जाएगी, और ये जो नाले की जो समस्या है ये बराबर हो जाएगी। बस ये कहना चाहता हूँ। समस्या यहाँ की बहुत बड़ी थी, और लोगों का कहना ये भी है कि कहीं तो भी कर्मचारियों की कमतरता है। इस बात में आपका कहना है? कर्मचारी की कमतरता नहीं, जब नया प्रभाग बना 17, उस समय जो हमें नागपुर महानगर पालिका हनुमान नगर जो उससे कर्मचारी जो प्रोवाइड किए गए थे, जो लोग यहाँ करते थे, उतने ही कर्मचारी हमारे पास में आए। और कुछ लोग जब हमारे को मिले उस समय कुछ लोग की डेथ हो गई, कुछ लोग सेवानिवृत्त हो गए, ऐसे कर्मचारी कम हो गए। फिर नया अपॉइंटमेंट लोग आते गए, और अभी फिर से वही दौर चल रहा है रिटायरमेंट का। लेकिन हम प्रभाग पूरा 17 हमारे पास में, प्रभाग 17 में हम 2 सेंट्रल इंस्पेक्टर हैं, एक में गायदान है और एक मैं। उसमें हम लोग दूसरे जो एरिया में जो काम करते हैं उसको लेकर हम यहाँ काम समस्या का निवारण करने का पूरा कोशिश करते हैं। अभी जो स्थिति है, काम तो चल रहा है, महानगर पालिका की गाड़ियाँ लगी हुई है, फिर भी जो पानी है उसका लेवल उतना उतरा नहीं है। तो नॉर्मली कितना समय लग पाएगा इसके लिए? ये जो आज आप यंत्रणा जो देख रहे हैं, ऊपर वाला भी 2-4 क्या 15 दिन से आप लोग को भी मालूम है कि मानसून जो सत्र चल रहा था, जो पानी की स्थिति क्या थी पूरे महाराष्ट्र की, नागपुर की भी। हम तो ऊपर वाले से यही दुआ कर रहे हैं कि पानी 2-3 दिन ना आए, और ये जो यंत्रणा लगी है, ये यंत्रणा से हम यशस्वी होंगे और लोगों को इसका भी फायदा होगा जो हम लोग कर रहे हैं काम। कि जो आज पानी जो रुका है, हज़ारों लोगों का जो सीवरेज लाइन का प्रवाह रुका हुआ है, सीवरेज प्रवाह यानी एक बोले से अपन कैसे बोलते हार्ट, ये जो नली गले की यहाँ तक अगर पहुँच गए तो आदमी की मौत होती है। ये हम सारे लोग तो समझते हैं, क्योंकि हम लोग भी प्रयास कर रहे हैं काम करने की, और काम सफलतापूर्वक होगा इसकी हम पूरी गारंटी देते हैं। फिर ऊपर वाला मेहरबानी करना चाहिए। और रही का बात कर्मचारी की, अभी दुर्गा जो हमारे इमरजेंसी डिपार्टमेंट में आदमी जो झुंड में हम बैठा के रखते बरसात के लिए, वो भी हमने बुला के यहाँ रखे हुए हैं। और 2-4 आदमी और एक्स्ट्रा जो मॉर्निंग में जो आते हैं, तो उनको अपन ने, वो हमारा काम है कि उनको कैसा एडजस्टमेंट करना, कि भैया अपने को ये काम करना है, इस पर समय नहीं देखना है, काम करना है, करके कल हम तुमको रेस्ट देंगे, क्या करेंगे वो विषय हमारा है। लेकिन आज हमको काम करना, तो हमने ज़्यादा कर्मचारी आज
उपलब्ध करा के रखे हुए हैं यहाँ पर। जैसे अभी लोगों का अतिक्रमण बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, तो कुछ चेंबर्स ऐसे भी होंगे कि जो लोगों के घर के अंदर है, वहाँ पर आप जाके सफाई नहीं कर सकते, और आपके पास की जो मशीनें हैं या फिर जो आप लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं, रॉड का इस्तेमाल करते हैं, वो रॉड भी उतनी लंबी नहीं होती, तो ऐसी स्थिति में सफाई उतनी हद तक नहीं हो सकती। तो वो स्थिति में आप लोग क्या करते हैं? वो स्थिति में जैसा कि अभी नागपुर महानगर पालिका पर मुंडे साहब आए थे, उनका काम मैं तो एक बोलूँगा कि भी अब हमारे प्रशासनिक तरीके से तो बहुत अच्छा था और अच्छा है। उन्होंने हमारे डिपार्टमेंट पे जैसे कि और भी महानगर पालिका पे जो सैनिटेशन स्वीपिंग का काम अलग बांटा था और ड्रेनेज सिस्टम का काम अलग बांटा था। जैसे आप अन्य महानगर पालिका की भी रिपोर्ट ले सकते हैं मुंबई की, कि जो सीवरेज वाटर ट्रीटमेंट जो भी प्लांट का जो भी काम था वो एक डिपार्टमेंट इंजीनियरिंग उन्होंने अलग बनाया था। उसी की तर्ज में नागपुर में भी पीएचई डिपार्टमेंट उन्होंने अलग किया था। उसमें हमारे यहाँ नागपुर महानगर पालिका संसदीय जोन में असलकर साहब को अभियांत्रिकी जो विभाग बोलते हैं वो सौंपा गया था। हम जो सैनिटेशन का काम हम इसलिए मदद कर रहे हैं कि हम यहाँ सैनिटेशन में कई दिनों से काम कर रहे हैं, जबकि वो काम उनका ही है। लेकिन अब डिपार्टमेंट पे आप और मैं ऐसा तो नहीं बोल सकते कि वो उनका काम है मेरा काम है, हम सबको सही रूप से काम करना है, क्योंकि अपन जूने लोग हैं यहाँ काम करते सीवरेज का, अपने को मालूम है वो बेचारे नए लोग हैं, उनको अपन मदद करने का काम साल भर से अपन कर रहे हैं। ये पंप अरेंजमेंट करना, रिसाइकल गाड़ी की अरेंजमेंट करना, जहाँ जो चीज़ आवश्यकता लगती है तो हम उनको बोल के वो रिक्वायरमेंट हमारी पूरी करते हैं। और कुछ जो बेचारे समाज सेवी का जो लोग हैं वो लोगों के भी संबंध अच्छे रहते, तो उनके माध्यम से भी हमारे को कुछ चीज़ प्रोवाइड होती है जिससे जनता को उस समस्या से निजात मिल जाती है। मेरा कहना ये था कि जो चेंबर्स आप लोग साफ नहीं कर पाते हैं, किसी के घर में चले गए चेंबर किसी कारणवश, कहीं कंस्ट्रक्शन आ गया, तो वो चेंबर की सफाई कैसे होगी? उसकी सफाई तो हम अब जबरदस्ती हमको करना पड़ता। हाँ, क्योंकि उसमें पब्लिक का रोज रहता, समाज सेवकों का भी रोज रहता। बहुत वो चीज में स्थिति ऐसी है दुर्गेश साहब के कहने के हिसाब से सफाई तो हो रही है। 2 दिन से जो आसमान ने एक राहत की सांस ली है, बारिश ने जो राहत दी है, उस राहत को देखते हुए काम तो बहुत अच्छे से हो रहा है। यहाँ के लोगों का प्रॉब्लम भी सॉल्व होने के पूरे चांसेस है, बस जल्द से जल्द हो जाए। लोगों को जो तकलीफ है वो तकलीफ से लोगों को छुटकारा मिले, यही आवाज़ इंडिया की कोशिश होती है। और इसी कोशिश के तहत आज एक काम यहाँ पर देखने को मिल रहा है। दोस्तों, वक्त तो चला यहीं रुकते यहीं मिलते अगले एपिसोड में जुड़ रहे आवाज़ इंडिया के साथ। तब तक घर पर रहे, सुरक्षित रहे और स्वस्थ रहे।